आज मैं बना रही हूँ शरले टिक्की, जिसके लिए छोटे छोटे आलू को मोटा मोटा कट कर लीजिए और वॉश करके गर्म पानी में 1 चम्मच नमक डालकर आलूओं को उबाल लीजिए। अब ये मेरे आलू उबल कर तैयार हो गए हैं। अब इनमें 1 कटोरी बारीक कटी हुई पालक, आधी कटोरी बारीक कटी हुई मेथी और थोड़ा सा हरा धनिया काट कर डाल दीजिए। अब इसमें 1 कटोरी बेसन डालकर मिला लीजिए। अब इसमें आधा चम्मच नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच चाट मसाला और हींग डाल लीजिए। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके कटोरी की सहायता से शरले को आकार दीजिए। अब ये मेरे शरले टिक्की बनके तैयार हो गए हैं। अब इसको डीप फ्राई कर लीजिए। अब मेरी ये डीप फ्राई की हुई शरले टिक्की तैयार हो गई हैं। आप इसको हरी चटनी के साथ में एंजॉय कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।